Myself, Dr. Ratnakar Bharti, Madhupur. Yesterday, I taught to you about the cause of population explosion in India. But today I shall teach you what is the ill effect of population explosion in our country. जैसा जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश में कुछ मैं कल का पहले बता दूं कि जैसा कि मैं कल बता रहा था कि हमारे देश में जितनी भी हमारे देश के सामने समस्याएं हैं, चुनौतियां हैं, हमारे देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में जनसंख्या वृद्धि एक अहम चुनौती बन के सामने आ रहा है। भारत की हम बात करें तो भारत एक विकासशील देश है। दुनिया में 3 तरह के देश हैं: विकसित देश, विकासशील देश और अविकसित देश। जहाँ यूरोपियन कंट्री, अमेरिकन कंट्री, बहुत सारे कंट्री यूरोप के, अमेरिका के महादेश के विकसित देश में आते हैं। एशिया के बहुत सारे देश विकासशील देश में आते हैं और अफ्रीका महाद्वीप के महादेश के बहुत सारे देश अनडेवलप्ड कंट्री के अंतर्गत आते हैं और विकसित देश आज भी है। भारत में हम देखें तो भारत में जो तेजी से जनसंख्या बढ़ रही है, प्रत्येक वर्ष 1 करोड़ 80 लाख जनसंख्या बढ़ रही है। एक ऑस्ट्रेलिया का निर्माण प्रत्येक वर्ष हो रहा है, जिसके दुष्परिणाम हमारे देश के सामने आए हैं। बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न हुई है। उसी के बारे में आज मैं अपने सेमेस्टर 6 के बच्चों को अवगत करने जा रहा हूं कि जनसंख्या वृद्धि कैसे हमारे देश के विकास को अवरुद्ध कर रहा है, कैसी कई सारी समस्याओं का जन्म दे रहा है। इसलिए कहा भी गया है कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन इज द रूट ऑफ ऑल द प्रॉब्लम्स। जनसंख्या वृद्धि को सारी समस्याओं का जड़ कहा जाता है, माँ कहा जाता है। अब जैसा कि मैं बताऊंगा अभी जस्ट कि कितनी सारी समस्याओं को उत्पन्न कर रहा है जनसंख्या वृद्धि। एक जनसंख्या वृद्धि कई समस्याओं को जन्म दे रहा है। पहला दुष्परिणाम जनसंख्या वृद्धि के चलते हमारे देश में यह हुआ है कि राष्ट्रीय विकास, देश का जो आर्थिक विकास, उसमें बाधा उत्पन्न हो रही है। कि हमारे देश का जो राष्ट्रीय आय का एक बहुत बड़ा भाग व्यक्ति के भरण पोषण में खर्च हो जाता है। यहाँ जो बचत जो होता है, बचत का प्रत्येक व्यक्ति या राज्य सरकार या देश अपने बचत का अधिकांश भाग आधारभूत संरचना में विकास न करके भारत यहाँ के लोगों के रहन सहन, खान पान, भोजन में खर्च करना पड़ता है। क्योंकि भारत, आप जैसा कि आप जानते हैं कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष एवं लोक कल्याणकारी गणराज्य है, तो जनता के कल्याण पर पब्लिक सरकार का अधिक ध्यान रहता है। तो सरकार का पब्लिक वेलफेयर में अधिक धनराशि खर्च करनी पड़ती है, जिससे कि हमारे देश का जो विकास है, आधारभूत संरचना का विकास हो, शिक्षा का विकास हो, अन्य विकास हो, उसमें उतनी धनराशि नहीं खर्च कर पाता है जितना खर्च कर पाना चाहिए। आज भी आपको आश्चर्य होगा कि हमारे देश का राष्ट्रीय आय का केवल 3% भाग शिक्षा में खर्च हो रहा है। जबकि यहीं पर आप जापान चले जाइए, अमेरिका चले जाइए, तो वहाँ राष्ट्रीय आय का एक बहुत अच्छा हिस्सा एजुकेशन के ऊपर खर्च किया जाता है। हमारे यहाँ वो नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ अधिकांश जनसंख्या काफ़ी अधिक है, तो उस व्यक्ति के कल्याण पर अधिक खर्च करना पड़ता है। दूसरी समस्या यह उत्पन्न हुई है गरीबी या निर्धनता। जनसंख्या का सीधा संबंध गरीबी से है। आप एक परिवार को देखिए, जिस परिवार में एक ऐसा परिवार हो जहाँ 10 व्यक्ति रहता हो, संयुक्त परिवार, और एक ऐसा परिवार हो जो न्यूक्लियर परिवार हो, उसका वाइफ, हस्बैंड एंड दो बच्चे हों, तो दोनों में आप तुलना कीजिएगा तो देखिएगा कि कहा गया छोटा परिवार सुखी परिवार। आज अमेरिका वर्ल्ड पावर क्यों है? अमेरिका वर्ल्ड पावर इसलिए है कि विश्व में जनसंख्या के दृष्टिकोण से भी उसका चौथा स्थान है और भूभाग में भी चौथा स्थान है।
आज भी अमेरिका का जनसंख्या मात्र 36 करोड़ है, जो कि हमारे देश में रैपिड ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन है, तेजी से जनसंख्या बढ़ रही है। कई कारण हैं, मैं प्रीवियस क्लास में बता रहा था, उसके कई सारे कारण हैं जिसके चलते आज हमारे देश में अधिक लोग, माने हमारे देश की जनसंख्या का वर्तमान सांख्यिकी आंकड़ा के अनुसार 42% लोग अंडर पॉवर्टी लाइन्स में बिलोंग कर रहे हैं। 42% देश की जनता गरीबी रेखा के नीचे गुजर बसर कर रही है। और निर्धनता एक व्यक्ति के लिए अभिशाप माना जाता है। ये आप जानते हैं कि कहते हैं गरीबी क्या न खराबी, गरीब आदमी बेबस होता है, वो अच्छे से अपना भोजन, वस्त्र, आभूषण, अपने मौलिक आवश्यकता की पूर्ति नहीं कर पाता है। तो ऐसी स्थिति में जनसंख्या वृद्धि हमारे देश को निर्धन बना रहा है, गरीब बना रहा है। गरीबों की संख्या में डे टू डे बढ़ोतरी हो रही है। सरकार के सारे प्लानिंग फेल कर रहे हैं। सरकार, ऐसा नहीं कि सरकार हाथ धो के बैठे रहती, सरकार कार्य कर रही है। सरकार आज कार्य कर नहीं रही है। तो 1947 में हमारा देश जो आज़ाद हुआ और आज भारत दुनिया की एक आर्थिक शक्ति के रूप में उभर कर सामने आ रही है। डेवलपमेंट हो रहा है, लेकिन डेवलपमेंट का जो गति होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा, चूँकि हमारी जनसंख्या उसमें रोड़ा अटका रहा है। यहाँ निर्धनता काफ़ी बढ़ रही है, अधिक से अधिक लोग गरीब होते जा रहे हैं। चूँकि व्यक्ति को डेवलप करने के लिए कई पैरामीटर्स होते हैं, वो सारा पैरामीटर्स की ओर सरकार फोकस नहीं कर पाती है। तीसरा उसके इफेक्ट यह पड़ा है, दुष्परिणाम यह हुआ है कि बेकारी बेरोजगारी की हमारे देश में देखिएगा तो हमारे देश में युवाओं की संख्या लगभग 50% है। 50% भारतीय जनसंख्या का जो भाग है वह युवा है, जो 40 और 60 के बीच की अवधि के लोग होते हैं, वो युवा है। लेकिन युवा को काम नहीं है, काम कोई कार्य जो करेगा तो एक प्रकार का बेरोजगारी के भी कई काइंड्स हैं। तो सारे काइंड्स को अगर मिलाइएगा तो हमारे देश में बेरोजगारी निश्चित रूप से आप कोरिलेट कीजिएगा, तो जब जनसंख्या बढ़ेगी तो निश्चित रूप से हर हाथ को काम नहीं मिलेगा। सरकार किसको काम दे पाएगी। तो ये बेरोजगारी भी जो है ना काफ़ी बढ़ रही है। और बेरोजगारी की स्थिति में आदमी अपने मौलिक आवश्यकता की पूर्ति नहीं कर पाता है, ढंग से भरण पोषण नहीं कर पाता है, अपने परिवार बच्चों का शिक्षा पर खर्च नहीं कर पाता है। बेरोजगारी एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें व्यक्ति की मनोदशा इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स में गुजरने लगता है, हाथ को काम नहीं मिलता है। तो ग्रामीण भारत गांव का देश है, तो गांव में देखिएगा तो केवल कृषि होता है, खेती 3 महीने का होता है, 3 महीने के बाद कोई काम ही नहीं है। तो वैसी बेरोजगारी है। शहर में भी वही स्थिति उत्पन्न होती है। कोई सरकार कितने को जॉब देगी। इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, कुटीर धंधों का पतन हो रहा है। तो ये जनसंख्या बढ़ती है, लेकिन उसके जिस अनुपात में माल्थस की आप बात कीजिएगा तो माल्थस ने कहा था कि हमारे जनसंख्या गणितीय रूप से बढ़ती है, मैथमेटिकल, और खाद्यान्न पदार्थ का उत्पादन, माल्थस ने कहा था खाद्यान्न पदार्थ का उत्पादन गणितीय ढंग से होती है, जबकि जनसंख्या ज्यामितीय ढंग से बढ़ती है। तो वह आज सही भारत पर सही रूप से लागू होता है। यहाँ खाद्यान्न का उत्पादन उतनी तेजी से नहीं बढ़ा है, लेकिन जनसंख्या काफ़ी बढ़ रही है, जिससे लोगों को जिससे बेरोजगारी काफ़ी उत्पन्न हो रही है। अब आवास की समस्या देखिए, जिस तरह से जनसंख्या बढ़ रही है उस तरह से आवास की सुविधाएं नहीं बढ़ रही है। आवास व्यक्ति को रहने के लिए, व्यक्ति का फंडामेंटल 3 नीड्स है, भोजन, वस्त्र और आवास। आदमी को जीने के लिए भोजन चाहिए, इज्जत आबरू बचाने के लिए कपड़ा चाहिए, और हर सिर को एक छत चाहिए, घर चाहिए। और देखिएगा कि जनसंख्या जो बढ़ेगी इस अनुपात में लोग कितने आवास बनाते चलेंगे, हो नहीं पाता है। व्यक्ति की कई सारी आवश्यकताएं होती है। तो आवास की समस्या आप देखिएगा तो सरकार कोशिश कर रही है। सरकार कई योजनाओं के द्वारा, प्रधानमंत्री आवास योजना, ये इंदिरा आवास योजना पहले था, ये सब के द्वारा सरकार कर रही है, लेकिन आदमी चाह कर के भी
आवास बना नहीं पाता है, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं हैं। पैसे हैं तो उनको परिवार के अन्य आवश्यकता की पूर्ति में खर्च करना पड़ता है। तो हमारे देश में ये आवास की समस्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। अब आप महानगर की जब बात कीजिएगा तो महानगर में जो देख रहे हैं स्लम एरियाज का डेवलपमेंट हो रहा है, चाहे बम्बई हो, चाहे कोलकाता हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे मद्रास हो, चेन्नई हो, इस समय देखिएगा तो झुग्गी झोपड़ी की संख्या काफ़ी बढ़ रही है। इसका कारण ये है कि वहाँ ग्रामीण क्षेत्र से माइग्रेट करके पीपुल रोजगार की तलाश में महानगरों में तो चले जाते हैं, लेकिन उनके पास उतने पैसे नहीं होते जो आप मकान भाड़ा पर ले सके, तो वह शेल्टर, वह स्लम एरियाज का सहारा ले लेते हैं। और आप यह भी जानते हैं कि मलिन बस्ती जो होता है वहाँ लोग नारकीय जीवन व्यतीत करते, हेल लाइफ लीड करते हैं। कई कई समस्या स्वतः वहाँ उत्पन्न हो जाती है। तो ये भी हमारी जनसंख्या से उसको जोड़ के देखिएगा तो जनसंख्या के चलते हमारे देश में आवास की समस्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। और आप व्यक्ति का अगली चुनौती जनसंख्या वृद्धि की चलती है, और एक व्यक्ति का जीवन स्तर यहाँ लो है। यहाँ का मानव विकास सूचकांक के मामले में अगर भारत की गणना होती है तो विश्व का जो है उसके पैरामीटर में देखिएगा तो भारत का बहुत निम्न स्थान है। एशिया, यूरोपियन कंट्री से, अमेरिकन कंट्री से भारत की तुलना कीजिएगा, या एशिया के ही कुछ कंट्री जैसे है, यहाँ इवन भारत का जीवन स्तर में श्रीलंका से हम लोगों का जीवन स्तर इंडिया के लोगों का निम्न है। इसका कारण ये हो जाता है कि हम है तो भारत तो अमीर देश है, लेकिन हम लोग की जनसंख्या इतनी अधिक है कि हम लोग गरीब हो जाते हैं। तो इसका कारण है कि जीवन के कई आयाम होते हैं, सारे आयाम पर हम राष्ट्रीय आय या पर कैपिटा इनकम को नहीं खर्च कर पाते हैं, जिसके चलते हमारे यहाँ व्यक्ति का जीवन स्तर देखिएगा तो यहाँ के बारे में एक धारणा है कि व्यक्ति को सिंपल लाइफ लीड करना पड़ता है। कई सारे हमारे समाज में सोशल इविल्स भी हैं जो कि विश्व के अन्य देश में नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ जैसे आप देखिएगा यहाँ पर दहेज प्रथा है, बाल विवाह है, कई सारी कुप्रथाएं हैं। तो जिसमें आदमी को राशि खर्च करना पड़ता है, कर्मकांड है खर्च करना पड़ता है, तो आदमी एक बेटर लाइफ लीड कैसे करेगा। वो अब मान लीजिए किसी व्यक्ति को 4 बच्ची है, 4 लड़की है, तो वह लड़की के शादी के लिए अपना पेट काट करके वह पैसा जमा करता है ताकि उसका हम अच्छे से विवाह कर सके। तो वह लाइफ अच्छा लीड कैसे उसका, इसलिए जीवन स्तर आम नहीं, जो भी, मैं अपर क्लास की बात नहीं करता, मैं मिडिल क्लास की बात नहीं करता, मैं एक आम जो सर्वहारा वर्ग है इंडिया का, उसका जो जीवन स्तर देखिएगा तो मैं ये कहता हूँ कि वो घूट घूट के जीता है, पल पल घूट घूट के बचत करता है, घूट घूट के जीता है। तो ये भी एक समस्या उत्पन्न हो रही है। अगली समस्या है जनसंख्या वृद्धि का मूल्य वृद्धि। मूल्य वृद्धि जो आप देखते हैं, आप मान के चलिए जब कहीं पर प्राकृतिक संसाधन हो और उसको उपभोग करने वाले लोगों की संख्या अगर कम हो तो निश्चित रूप से प्रत्येक व्यक्ति के भाग में एक अच्छा पोर्शन जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ जैसे वस्तुओं की किल्लत होती है और चाहने वाले अधिक होते हैं तो मूल्य काफ़ी बढ़ जाती है। अभी की ही बात कीजिए, अभी देखिए पेट्रोल का कंजम्पशन घट गया तो उसका मूल्य घट रहा है। अभी आप देखिए दूध का, मैंने देखा टीवी में कि दूध का कंजम्पशन घट गया है, सारे होटल बंद हैं लॉकडाउन में, तो दूध का कीमत 20 रुपये लीटर हो गया है। यही आम दिनों 40 रुपये लीटर रहता है। तो ये सीधा संबंध अगर आप देखिएगा तो मूल्य जनसंख्या से मूल्य का भी है। तो मूल्य वृद्धि की जो एक समस्या जो उत्पन्न होती है वो कहीं कहीं जनसंख्या वृद्धि से ही प्रभावित होती है। और मूल्य वृद्धि होने से अपर क्लास के लोगों को तो कोई दिक्कत नहीं होती, मिडिल क्लास के लोगों को भी दिक्कत नहीं, लेकिन खास के जो सर्वहारा वर्ग है जिसकी जनसंख्या हमारे समाज में अधिक है, जो हमारे देश के बारे में तो आप जानते हैं कि भारत विविधताओं से भरा हुआ देश है। यहाँ सर्वहारा की संख्या अधिक है और मूल्य वृद्धि जो होती है, मूल्य वृद्धि से उनका जीवन पर सीधा प्रभाव पड़ता है। वह चाह करके भी अच्छा लाइफ नहीं लीड कर पाते हैं। तो यह भी एक समस्या उत्पन्न हो रही है। अगली समस्या उत्पन्न होती है जनसंख्या वृद्धि के चलते अपराध में वृद्धि होती है। कहा गया है, एक संस्कृत में श्लोक है कि संस्कृत में कहा, मैं कहीं पढ़ा था कि भूखा व्यक्ति कौन सा पाप नहीं करता है। जब आदमी का, नेहरू जी ने कहीं कोट किया है, नेहरू जी का भी कहना था कि जब व्यक्ति का
जब व्यक्ति का पेट भूखा हो तो उसका विचार अंधा हो जाता है, विवेक व्यक्ति खोने लगता है। हमारे देश में आप देखिएगा कि क्राइम का विभिन्न नेचर अगर देखिएगा तो जितना क्राइम मान एक बेरोजगार करता है या एक नीडी पर्सन करता है, उतना क्राइम वैसा व्यक्ति नहीं करता जो एक शिक्षित है, जो एक एम्प्लॉयड है, जो एक समाज में ऊंचे पद पर बैठे हुए हैं, जो सुसंस्कृत है, सुशिक्षित है। चूँकि उनको ये कहीं न कहीं रहता है कि मैं अगर ऐसा करूँगा तो लोग क्या सोचेंगे। लेकिन जो व्यक्ति भूखा है वह सोचता है कि समाज मेरे बारे में क्या कर रही है, देश मेरे बारे में क्या कर रही है, तो मैं अपने पेट के लिए कर रहा हूँ तो क्यों न करूं। अगर मैं सही तरीके से धनोपार्जन नहीं कर पा रहा हूं तो चलो ये गलत तरीका लोग अपना लेते हैं। तो जनसंख्या वृद्धि का एक संबंध अपराध से भी आप देखिएगा तो उसके जड़ में एक अपराध भी है। छोटे छोटे गरीब परिवार के छोटे छोटे बच्चे पिक पॉकेटिंग करने लगते हैं, स्त्रियां प्रोस्टिट्यूशन को अपना लेती है, यूथ क्लास का लोग आप इसे संथाल परगना की जो बात कीजिएगा, आप सभी बच्चे संथाल परगना के छात्र हैं, चाहे मधुपुर कॉलेज के हों, चाहे SKMU के वेरियस कॉलेज के स्टूडेंट हों। आप देखिए संथाल परगना में खास कर जामताड़ा, ये मोहनपुर, ये या अन्य प्लेस साहेबगंज, ये एक साइबर क्राइम बहुत तेज़ी से उभर कर सामने आया। मैं मधुपुर के बगल में एक स्थान है, उसका नाम है विद्यासागर। मैं आपको मोटिवेट करने के लिए बोल रहा हूँ। ईश्वर चंद्र विद्यासागर का वह जन्मस्थली है। एक समय ऐसा था जो वह स्थान को लोग पूजता था, विद्यासागर के नाम से जानता था। आप सभी जानते हैं कि भारतीय इतिहास में विद्यासागर व सोशल रिफॉर्मर, उन्होंने विडो कस्टम को उन्होंने दूर किया, माइलस्टोन काम किया था। और आज के युवक चूंकि यहाँ के युवक को कोई काम नहीं है, खेती सालों भर नहीं होती है, केवल पैडी की खेती, धान की खेती होती है, तो यहाँ के युवक को काम नहीं है तो वह क्या करते हैं, तो क्राइम को अपना रहे हैं, साइबर क्राइम कर रहे हैं। जिस साइबर क्राइम के चलते वो पूरे इंडिया का या जो है ना सो सारे इंडिया का ये माने पुलिस कर्माटार में उतर रही है, विद्यासागर में आ रही है, जामताड़ा डिस्ट्रिक्ट में आ रही है। और आज जो जगह आज विद्यासागर के नाम से प्रसिद्ध था, उस जगह के नाम पर आज धब्बा लग रहा है। तो मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि जनसंख्या वृद्धि भी कहीं न कहीं अपराध को इन्फ्लुएंस करती है, मोटिवेट करती है। इसके बाद अगर आप देखिएगा तो अशिक्षा, आज सरकार के आंकड़े जो हों कि हमारे देश में इतना लिटरेसी हो गया, ये इतना शिक्षित हो गए, लेकिन धरातल की बात यह है कि आज भी ग्रामीण समाज के अधिकांश लोग अशिक्षित हैं। बहुत सारे लोग यह जानते हैं कि ककहारा सीख लिया तो वह शिक्षित हो गया। ऐसा नहीं है, केवल ककहारा सीख लेने से, अपना नाम लिखने से माने हम उसको साक्षर मान लें, ऐसा नहीं होता है। एक समाजशास्त्री का जो व्यू है, साक्षर वह है जो सही काम करे, जो विवेकशील हो, जो समाज में सुयोग्य बन सके कि अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। तो मेरा जो देखने का जो चश्मा है, उस चश्मे से मैं देखता हूँ तो भारत के मेरा आज ही मानना है कि भारत के ग्रामीण समाज के लोग आज भी अशिक्षित है। जनसंख्या एक परिवार में इतनी अधिक है, ज्वाइंट फैमिली है, इतने अधिक बच्चे हैं कि खास करके अंडर पॉवर्टी जो फैमिली है वो अपने बच्चों को भरण पोषण में खर्च करेगा कि शिक्षा देगा। वो शिक्षा में उतना खर्च नहीं कर पाता है जितना खर्च कर पाना चाहिए। और आज आप ये भी जान रहे हैं कि शिक्षा का प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, शिक्षा का व्यवसायीकरण हो रहा है। आप तब तक बच्चों को अच्छी तालीम नहीं दे सकते हैं जब तक कि आपके पास पैसे नहीं हो। और पैसा कहीं पेड़ में तो नहीं फलता है कि जाइएगा पेड़ के पत्ता की तरह तोड़ लीजिएगा। तो ये स्थिति हमारे देश की है कि आदमी व्यक्ति अपने बच्चों को शिक्षित नहीं कर पाता है। तो ये कई सारे माने इफेक्ट या दुष्परिणाम हमारे देश में जनसंख्या वृद्धि के चलते हो रही है। तो हम सभी बच्चों को यह कहना चाहेंगे कि आप शिक्षित हैं, कम से कम आप पढ़ लिख करके अच्छा इंसान बनिए और कम से कम पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के भागीदार नहीं बनिए। छोटा परिवार सुखी परिवार, ये मेरा आज का संदेश रहेगा। दैट्स ऑल, थैंक यू।